सत श्री अकाल जी, स्वागत है जी तुहाडा अपने यूट्यूब चैनल ते। अज दी वीडियो लैके आए जी तुहाडे वास्ते एक मैडिसन दे उपर। तो यह कफ ते कोल्ड वास्ते हमदर्द कंपनी दी जोशीना नाम है जी इसका। हमदर्द कंपनी है जी ये, तो हमदर्द ब्रांड है जो ये मैडिसन बनाउंदा जी। हर्बल 100% हर्बल आयुर्वेद है जी। किसी तरह का कोई कैमिकल तो ਜਾਂ कोई एल्कोहल वगैरह नहीं ये यूज़ होंदा। ये स्पैशली कोल्ड ते कफ वास्ते है। गले नूं इन्ना ज़्यादा बेनीफिट है इहदा, हदों वध, मतलब बहुत अच्छा रिजल्ट है जी। एक्चुअली मैं गोलियां लैन गया सी, जिवें आपां नूं आदत हुंदी है भी आपां जाके मैडिसन ले आने, गला खराब हुंदा है, खांसी जुकाम हुंदा है, तो एलोपैथी दिंदे जी अगे मैडिकल स्टोर ते भी, जिन्नियां भी एजेंसियां जो भी है, जां डॉक्टर कोल जाने वो भी एलोपैथी लिख के दे दिंदा है। तो मेरा भी इदां ही बस लैन गया जी, मैं कुदरती सामने पई दिख गई। मैं कहा यार मैं आ नहीं लैके जानी, वो लैके जानी। वो कहने जी वो लै जाओ तुसीं, ओहदा भी बहुत वधिया रिजल्ट है। तो ये मैं यूज़ करके देखी बई जी, 2 बार सिर्फ 2 टाइम लई है जी, इन्ना ज़्यादा बेस्ट रिजल्ट है। खांसी भी कंट्रोल हो गई, तो जुकाम खांसी बुखार आ गया, जुकाम खांसी गला खराब बिल्कुल सैट करता जी। किसी तरह की भी मतलब कि मैनू हजे, हालांकि एलोपैथी दी गोलियां लैके आए सी मैडिसन, तो वो लई नहीं जी मैं, क्योंकि जिन्नी भी आयुर्वेदिक दवाई हुंदी है तो ये नाल एलोपैथी आपां लैने तो एलोपैथी इहदा रिजल्ट खत्म कर दिंदी है। तो इस चक्कर च मैं क्या भी मैं कल्ली ये लैके देखनी, इहदा रिजल्ट देखना है। तो वाकई बहुत अच्छा रिजल्ट है जी। ये वीडियो बनाने का मकसद भी यही है भी ताकि वध तो वध लोकां नूं पता लगे, वध तो वध शेयर करिया जाए ये चीज़, अगर कोई चंगी चीज़ मिलती है तो। ये जी मलट्ठी तो एक अपना ये आउंदा जी तुलसी वगैरह, 2 चीज़ां दा ये है। एक 2 चीज़ां होर ने, ये 4 चीज़ां मेन बनी हुई है जिस चीज़ तो ਉਹਦਾ भी मतलब कि बहुत वधिया रिजल्ट है। तो तुसी अगर किसी प्रॉब्लम आउंदी है तो ये लियो जी, जरूर लैके देखो, एक बार यूज़ करके देखो। तो एक्चुअली आपां ने अपने समाज दे विच आपां इन्ने अगे वध चुके, आपां एलोपैथी आपां नूं काहल हुंदी है भी छेती 2-4 गोलियां लईए तो आपां सैट होईए, आपां ज़्यादा लम्मा मतलब कि रिजल्ट ही नहीं भालदे। तो ਇਹਦਾ रिजल्ट मैनू भी आई सी, मैं क्या यार पता नहीं किन्ने दिनों सैट करू भी कि ना करू भी, चल लैके देख लैने। पर 2 टाइम च मैं हैरान मन गया भी इन्नी ज़्यादा कारगर चीज़। तो ये पईयां भी आम चीज़ां ही ने, जिवें तुलसी है तो अपनी मुलट्ठी है, वो आम आपां घर दे विच आपां चाह बनाउने उहदे विच भी पा लैने। बहुत ही अच्छा रिजल्ट है जी, तुसीं एक बार लैके देखियो। तो बाकी वीडियो में शेयर कर तो वध अगर इन्फॉर्मेशन अच्छी लगे लाइक तो कमेंट करो जी। चैनल में सबसक्राइब कर लियो, इदा ही प्यार बनाई रखियो जी। थैंक यू वेरी मच। अगे कोई नवी वीडियो लैके आवांगे जी, कोई नवी चीज़ लैके आवांगे। थैंक यू जी, सत श्री अकाल।